एक छोटा कुत्ता था, टोमी, और एक नन्ही बिल्ली, मिन्नी। दोनों एक ही घर के आंगन में रहते थे, लेकिन शुरू में हमेशा झगड़ते रहते। टोमी अपनी हड्डियां छिपाता, मिन्नी उसका दूध पी जाती। एक दिन मिन्नी पेड़ पर चढ़ गई और नीचे उतर नहीं पा रही थी। टोमी ने जोर से भौंकते मालिक को बुलाया और मिन्नी को बचा लिया। उस दिन के बाद दोनों की दोस्ती गहरी हो गई। वे साथ खेलते, साथ खाते और साथ सोते। अब पूरा मोहल्ला कहता, कुत्ता और बिल्ली की भी सच्ची दोस्ती हो सकती है।